तो दोस्तों अभी मैं हूँ श्रीनगर डैम के पास और आपको दिखाता हूँ आज नदी का जल स्तर बढ़ने से डैम के सारे इन्होंने जो गेट होते हैं वो ओपन कर दिया। कितना पानी यहाँ पे आ रहा है आप देख सकते हैं, कितना सारा पानी यहाँ पे आ रहा है बाहर। अरे आप यहाँ पे क्लाउड देख सकते हैं, इसके आगे बढ़ रहा है, इतना ऊपर तक उठ रहा है पानी। तो बरसात में नदियों से दूर रहें क्योंकि नदियों का जल स्तर एकदम से बढ़ जाता है। ये आपके सामने है श्रीनगर का डैम।